हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज के इस वीडियो में थोड़ा दूसरा प्रोडक्ट यहाँ पे अनबॉक्स करने वाला हूँ। ये है IFB का एक माइक्रोवेव कन्वेक्शन ओवन 30FRC2। ये मुझे पड़ा है फ्लिपकार्ट से हमने लिया है 14,500 रुपये का। इतनी इसकी प्राइसिंग आती है, सेल में कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा है। तो यहाँ पे हमको इसके साथ कुछ देखने को भी मिलता है, कुछ फ्री में मिलता है। वो चीज़ है एक ये पैकेज जो कि माइक्रोवेव कंपैटिबल सेट होता है, जिसमें कुछ इडली मेकर और ये सब है। ये प्रोडक्ट है एक्चुअली, ये देख सकते हो। और इसके साथ हमको एक मिलती है ये कुकिंग वाली गाइड, ये सारे में मिलती है। अब मैं एक्चुअली बता देता हूँ कि शुरुआत में मेरे साथ क्या हुआ कि जब मैंने ये लिया तो डिलीवरी वाले आए थे, तो उन्होंने ये बॉक्स देना भूल गए थे। ठीक है, कायदे से तो इसको ऐसे पूरा एक साथ पैक होना चाहिए, क्योंकि अलग अलग पैक था, तो आपके साथ भी ये धोखा हो सकता है, ध्यान रखना। ये वो पहली बार छोड़ सकते। फिर मैंने इसकी कंप्लेंट डाली, तो दूसरी बार जब रिप्लेसमेंट आया तो यहाँ पे मुझे ये बॉक्स भी मिला है। तो सारे कंटेंट हम देखेंगे। सबसे पहले हम लोग इसके अंदर देख लेते हैं क्या मिलता है। देख रहे हो कि यहाँ पे इसकी हालत थोड़ी सी अंजड़ पंजड़ जैसी थी, थोड़ा दब गया, तो मैंने सोचा कि एक बार चेक करवा लेता हूँ, इसलिए मैंने इसे उनसे खुलवा दिया। बाकी अंदर से मैंने इसे बिल्कुल भी नहीं अभी देखा है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको खोलता हूँ तो इस सेट में आपको क्या क्या देखने को मिलता है देख लेते हैं पहले। तो ये बॉक्स हमने ओपन कर दिया है। तो साल हो गए। तो यहाँ पे पहले वाले पैकेज में हमको पॉलीथीन के अंदर कुछ ये सामान देखने को मिलता है। अब एक्चुअली इसे किस चीज़ में यूज़ करते हैं मुझे नहीं पता, बस मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। एक तो ये है, और एक इसका कवर हो गया, ये एक ये वाला जो आपका बाउल हो गया, इसका ये कवर हो गया। ये कंपैटिबल है, माइक्रोवेव कंपैटिबल है, अच्छी प्लास्टिक है, बट मैं ये कहूँगा कि प्लास्टिक का आप ना ही यूज़ करो तो बढ़िया है, इसलिए मैं इसे यूज़ नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पे आपको एक ये जार जैसा देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे मेजरमेंट लिखा हुआ है। तो एक ये छोटा सा प्रोडक्ट देखने को मिलता है, और ये गाइड है, आपकी कुकिंग वाली गाइड है, तो इसको मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं। अंदर से देख लीजिए, काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो मोटा मोटा, और हिंदी और 2 भाषाओं में, ये इंग्लिश और हिंदी में। ठीक है, और यहाँ पे कुछ और भी भाषाओं में, यहाँ पे कन्नड़, अंदर शायद बेंगलोर की कुछ भाषा है। तो इसको साइड में रख लेते हैं। दूसरा पैकेज हम लोग देख लेते हैं गाइस। दूसरा पैकेज यहाँ पे जो हमारे पास है वो इडली मेकर का है। तो ये बड़ा खूबसूरत है, और इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी भी अच्छी है। थोड़ा सा मुड़ा हुआ है, थोड़ा सा अजीब लग रहा है देखने में लेकिन कोई नहीं, इसके लिए तो हम इसको वापस नहीं कर सकते। अंदर हमको 2 मिलते हैं इडली मेकिंग के लिए। तो यहाँ पे ये है, और अंदर हमको एक ये चीज़ देखने को मिलता है। तो ये वो हमारा कंटेंट जो हमने अभी खोला है। तो साइड में इसको रख लेते हैं। क्वालिटी सही है, बहुत अच्छी भी नहीं और बहुत बेकार भी नहीं है। इसको भी साइड में रख लेते हैं। अब इसमें कुछ नहीं, अब बारी आती है इसको खोलने की, तो जल्दी से इसको खोल के देख लेते हैं कि इसमें क्या देखने को मिलता है। इसके लिए हमारे पास कटर है, कटर से हम लोग इसको खोल लेते हैं। सो गाइस, हमारा बॉक्स खुल चुका है। तो इसके ऊपर ये थर्माकोल की प्रोटेक्शन है, इसको जल्दी से हटा देते हैं। उसके बाद हमारा ये माइक्रोवेव देखने को मिलता है। ठीक है, तो इसको हमको निकालना पड़ेगा, थोड़ी परेशानी ज़्यादा होगी, थोड़ा टाइम भी लग सकता है। सो फाइनली गाइस, हमारा निकल चुका है, और पीछे हमारा इसका बॉक्स है, इसको साइड में कर लेते हैं। तो जैसा ये पैकेज था वैसे हमने बिल्कुल इसे निकाल दिया है। थोड़ा कैमरे को ऐसे कर लेते हैं, नहीं तो आपको देखने में परेशानी होगी। सबसे पहले आपको ये पॉलिथीन देखने को मिलती है, कवर, बहुत अच्छी बात है, साइड में कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पे टेपिंग देखने को मिलती है। तो ये हमारा माइक्रोवेव है। सो गाइस, यहाँ पे हमारा माइक्रोवेव है। यहाँ पे हमारा मॉडल नंबर का 30FRC2 IFB का है। और यहाँ पे सबसे पहले इसका ओवरव्यू देता हूँ। यहाँ पे आपको कुछ शॉर्टकट मेन्यूज़ देखने को मिलते हैं। बेवरेज, पॉपकॉर्न, राइस, केक, पिज़्ज़ा, कुकीज़, बारबेक्यू, वेट डिफ्रॉस्ट और रीहीट। और यहाँ पे इसके माइक्रोवेव, पावर, लीव, ग्रिल, इसको पूरा आप देख लो क्या क्या देखने को मिलता है। कन्वेक्शन, टर्न ग्रिल, कन्वेक्शन टर्न ग्रिल प्लस माइक्रोवेव प्लस कन्वेक्शन। और यहाँ पे आपको कुछ देखने को मिलते हैं। और स्टार्ट और एक्सप्रेस कुकिंग, स्टॉप और रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है पूरा।
ऊपर से आपको ऐसा देखने को मिलता है, थोड़ा वेंटिलेशन के लिए मिलता है आपको। और यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, टू एक्टिवेट दी वारंटी, ये आपको कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेफ्ट हैंड साइड पे कुछ ऐसा दिखता है, यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए दे रखा है। और राइट हैंड साइड पे अगेन साफ़ है, कुछ भी नहीं है। और बैक साइड पे मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा देखने को मिल रहा है। बैक साइड पे आपको ये कवर देखने को मिलता है इसका, और पूरा मेटल का है और इसकी जो क्वालिटी है ठीक है। और यहाँ पे आपको इसके जो उसका वायर मिलता है वो देखने को मिलता है। इसकी वायर की जो लेंथ है वो आपको देखने को मिलती है लगभग 1.25 मीटर 1 मीटर के आसपास। तो यहाँ से इसका मैं वायर निकाल देता हूँ, तो देख लो आप, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक है 1.25 मीटर है, 1.25 मीटर से थोड़ा सा कम है। और पीछे से आपको ऐसे देखने को मिलता है वेंटिलेशन के। ऊपर आपको अगेन कुछ कुकिंग के इंस्ट्रक्शंस दे रखे, बेवरेज, पॉपकॉर्न, राइस, केक, पिज़्ज़ा, कुकीज़ एंड बारबेक्यू। यहाँ पे जल्दी से अब इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ध्यान देना, एक छोटा सा डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। चला के तो मैं बाद में दिखाऊंगा, फिलहाल अभी ऐसे ही दिखा रहा हूँ। तो इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद कुछ ऐसा आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे कुछ टेपिंग लगी है, इसमें थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ कि ये क्यों लगी है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने इसे देखा था तो कुछ पता नहीं चला था इसके बारे में। मैं आपको जो डेमो वाले हैं उनसे पूछ के बताऊँगा। अंदर की एक्सेसरीज कुछ ये देखने को मिलती है, इसको निकाल लेते हैं। तो अंदर की एक्सेसरीज आ चुकी है बाहर। अंदर से आपको यहाँ पे कुछ ऐसा देखने को मिलता है। अंदर की जो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सही है, रोटेसरी वाला है। यहाँ पे आपको ये घूमते हुए दिखता है। यहाँ पे हम लोग एक बारबेक्यू वाली जो रोटेसरी वाली जो आपकी ग्रिल होती है वो लगाते हैं। अंदर आपको यूज़र मैनुअल देखने को मिलता है। तो अंदर का कुछ ये है, यहाँ पे आपको मैग्नेट्रॉन ये सब देखने को मिलता है। अंदर का स्ट्रक्चर बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई दिखा दिया करो, तो मैं इस बार दिखा देता हूँ। अंदर से कुछ ऐसा है और बिल्ड क्वालिटी अंदर की काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है। अब ऊपर इसके कंटेंट देख लेते हैं। कंटेंट में आपको ये देखने को मिलता है, इसकी टेपिंग हटा लेते हैं। और यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं 2 ग्रिल बेस। एक छोटा है, इसकी डायमीटर होगी लगभग 14 इंच की, 14 इंच या 12 इंच की, और इसकी होगी लगभग 16 इंच की होगी। इसकी क्वालिटी के बारे में अगर मैं बात करता हूँ तो क्वालिटी इसकी जस्ट ओके है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। बात करते हैं इसको, तो इसको हटा देते हैं। तो यहाँ पे आपको माइक्रोवेव ओवन का एक ये देखने को मिलता है। एक्चुअल में इसको क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, तुम बताना नीचे कमेंट सेक्शन में। इसकी क्वालिटी की बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मेटल की है। और ये ग्लॉसी शाइन में है, ग्लॉसी भी नहीं है, सॉरी, इसको मैट कहते हैं, मैट में है ये। तो नीचे से कुछ ऐसा दिखता है कि बेस प्लेट, ठीक है। तो ये वाली जो है पूरी कांच में ही आती है हर जगह, तो ये हमको देखने को मिलती है। और इसको हम अंदर ऐसे इसमें लगा देते हैं। थोड़ी देर में मैं लगाऊंगा, फिलहाल साइड में रखता हूँ। इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। और इधर आपको ग्रिल का सामान देखने को मिलता है। ये आपको हैंडल है, हैंडल देखने को मिलता है। इसकी क्वालिटी भी सही है, फाइन, काफ़ी मजबूत लग रहा है। तो साइड में रख लेते हैं इसको भी। और इसके बाद आपको ये देखने को मिलता है रोटेसरी का, इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे लगता है। इसके बाद आपको ये रिंग देखने को मिलते हैं। ये रिंग भी काफ़ी ठीक ठाक क्वालिटी का है, इसमें यूज़ होता है। तो इसको लगाने के लिए मैं सबसे पहले इसकी टेपिंग को निकाल लेता हूँ। टेपिंग को मैंने यहाँ रख दिया। अब ये जैसा कि आप रिंग देख रहे हो, तो रिंग को ऐसे रख दिया जाता है, ठीक है। और रिंग को रखने के बाद अब हम इसको, इसमें देखना यहाँ पे खाँचे टाइप के बने हुए हैं, तो ये खाँचों में इसको बैठाया जाता है। इसके बेस को जो रख दिया और ये यहाँ पे तैयार हो गया। अब बात आती है इस रोटेसरी की, तो ये आपको देखने को मिलता है, स्कीवर्स टाइप का है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसको आप क्या करते हो कि इसको आपको इसमें डालना होता है और इसको ऐसे लगा देना होता है। और इसमें आप जो भी पनीर टिक्का या फिर जो भी नॉन वेज खाते हो वो यहाँ पे आप लगा सकते हो, इसके अंदर डाल सकते हो। उसके बाद ये आराम से घूमता रहता है, तो ये रोटेट होगा और आपका जो सामान है वो अच्छे से पकेगा। इन सब चीज़ों के फंक्शन के बारे में आप जानते हो। तो इस पैकेज में आपको ये देखने को मिलता है। इसकी ट्रांसपेरेंसी के बारे में बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो आपको ठीक ठाक देखने को मिलती है। अभी तो आपको ऐसे नहीं दिखेगी, ऐसे तो मैं ही दिख रहा हूँ। तो इसमें एक फिल्म जैसी लगी हुई है जो कि इसमें बिल्कुल ट्रांसपेरेंट नहीं देखने देती है। इसके बारे में ज़्यादा पूछिए, आपको ज़रूर बताऊँगा अगर आप जानना चाहते हो तो। बाकी गाइस हैंडल की बात करते हैं। हैंडल काफ़ी सही है और इसमें कोई ऐसी परेशानी नहीं लग रही है, काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। बाकी ये पूरा टच पैनल है, आपको पता है। अब इसको चलाने के और यूज़ करने की बात जहाँ तक रही है, तो मैं इसका डेमो का वीडियो एक बार बनाऊंगा ज़रूर, और वो लोड कर दूँगा अपने चैनल पे, अगर आप कहोगे केवल तब, ठीक है। बाकी क्वालिटी के मामले में अंदर से बहुत ज़्यादा अच्छा है, ऊपर से भी सही है, थोड़ा थोड़ा दब रहा है, लेकिन ये तो दबेगा ही, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही रखता है। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। क्वालिटी वाइज काफ़ी सही सामान है। अगर आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।